मेरा नाम सुनील है। मैं 87 से लाइन में आया हूँ। आहिस्ता आहिस्ता अपना ट्रांसपोर्ट चालू किया। सुनील रोड लाइन्स के नाम पे है मेरा। और मेरी सब गाड़ियाँ अभी फ़िलहाल मेरे पास अभी 5 गाड़ियाँ हैं। मेरी पाँचों गाड़ी सब साउथ लाइन चलती हैं। गाड़ियों में मेरे लोड रहता, कभी परचूटन रहता है, कभी गोदरेज के फोर्कलिफ्ट वगैरह या मेडिसन, जो भी ऐसा मतलब मिलेगा तो लोड हम लोग कर लेते हैं गाड़ी को। पिछले कुछ दिनों पहले मैंने आयशर की प्रो 3015 खरीदी, 7 स्पीड गियर। ये माइलेज में काफ़ी अच्छी है। इसको 7th गियर होने की वजह से ये एक्सप्रेस पे वगैरह एकदम स्पीड में चलती है। इससे टाइमिंग कवर होता है और माइलेज में बहुत फ़र्क पड़ता है इससे। उसका मेरे को माइलेज मिला इधर से कुछ 6 के ऊपर आया माइलेज उसका। 30-15 में एम बूस्टर जो दिया हुआ है ये काफ़ी अच्छा है। अगर गाड़ी में अपना 10 टन लोड रहेगा तो अपन पावर डाल के चल सकते हैं। इस पर घाट सेक्शन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। और अगर समझो 5 टन 6 टन के अंदर माल होगा गाड़ी में तो उसको इको मोड में डालना पड़ता है। और अगर एमटी गाड़ी होगी आपकी तो आप उसको इको प्लस में चलाने का गाड़ी को। ये जो गाड़ी है 3015, ये पे लोड के हिसाब से 500 किलो अपने को ज़्यादा इसमें पे लोड का ये मिल जाता है। इससे कोई प्रॉब्लम नहीं रहती अपने को लोडिंग करने में। तो इससे अपने को इनकम अच्छा होता है गाड़ी के लिए। प्रो 3015 जो गाड़ी है उसमें मेंटेनेंस बहुत कम है। 50,000 पे अपने को ऑयल चेंज करना पड़ता है इसके ऊपर। इसके वजह से सर्विस स्टेशन जाने का ज़रूरत नहीं पड़ता हम लोग को। तो इससे हमारा टाइम बच जाता, थोड़ा एक ट्रिप ज़्यादा गिर जाता गाड़ी का। ये जो 3015 गाड़ी जो है इसमें एक अच्छी सिस्टम दिया है कि इसमें क्रूज़ सिस्टम दिया हुआ है। तो ड्राइवर को 60-70 तक जाने के बाद वो अपना क्रूज़ दबा देता है। तो उससे उसको जैसा इधर से बॉम्बे टू पूना जाना है, पूना तक जाना है तो क्रूज़ डाल देता है। तो उससे उसको बहुत काफ़ी आराम मिल जाता ड्राइवर को। ड्राइवर तो सुबह से अगर निकल गया ना तो 600-700 किलोमीटर तो आराम से गाड़ी चला लेता है दिन भर में। ये गाड़ी में एक फ्यूल कोचिंग सिस्टम करके दिया हुआ है। तो अगर ड्राइवर गाड़ी कैसा चला रहा है उसके ऊपर सब कंप्यूटर सिस्टम में सब दिखता है उसके डैशबोर्ड के अंदर। तो गाड़ी अगर ड्राइवर गलत चलाता रहेगा तो उधर क्रॉस आ जाता है, और अच्छी गाड़ी चलाता रहेगा तो उधर थम आ जाएगा, डबल थम आ जाता है उधर। उससे ड्राइवर भी सुधर जाते हैं थोड़ा गाड़ी चलाने में। ये आयशर लेने के बाद में मैं काफ़ी खुश हूँ। मेरे परिवार भी काफ़ी खुश है इसमें। मैं तो सबको सजेशन देता हूँ कि आज की तारीख में यही गाड़ी खरीदी है। प्रो 3015 7 स्पीड गियर बेस्ट गाड़ी है। एक बार ये गाड़ी चलाएगा तो आप दूसरी गाड़ी चलाने का नाम नहीं लेंगे।